everyone, welcome to my channel English Today. I hope you are all doing good. Don't laugh too loudly, I am making a video. Well, we all know that laughing is a good medicine, so we should laugh without any hesitation. हमें खुलकर हंसना चाहिए, पर कई बार हम मूर्खों की तरह भी हंसते हैं, तो कई बार हम ठहाके लगाकर भी हंसते हैं, बिल्कुल रावण की तरह। Yes, like that. और तो और कई बार हम बनावटी हंसी भी हंसते हैं। तो चलिए आज हम जानेंगे कि अलग अलग तरह हंसने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। लाफ, इसका मतलब तो हमें पता ही है, यानी कि हंसना। She is laughing at the joke. वह चुटकुले पर हंस रही है। गिगल, गिगल का मतलब होता है मूर्खों की तरह हंसना, जैसे ही करके हंसना। डोंट गिगल, ही करके मत हंसो। सिंपल, बनावटी हंसी हंसना, जैसे कि ऊपर ऊपर से हंसना। He was not happy internally, so he was just simpering at the party. वह पार्टी पर अंदर से खुश नहीं था, इसलिए बनावटी हंसी हंस रहा था। चकल, चकल का मतलब होता है मुंह में हंसना या फिर मंद मंद मुस्कुराना। The bride is chuckling to herself. दुल्हन मंद मंद मुस्कुरा रही है। गफो, the most awaited translation. Yes, you have got it. गफो का मतलब होता है ठहाके लगाकर हंसना, जैसे कि रावण की तरह। He uttered a guffaw like रावण. वह रावण की तरह हंसा। स्निगर, स्निगर का मतलब होता है किसी की खिल्ली उड़ाते हुए मुंह दबाकर चुपके से हंसना। The students sniggered on the arrival of the principal. प्रिंसिपल के आने पर विद्यार्थी मुंह दबाकर चुपके से हंसे। Howl with laughter, जब एक साथ कई लोग हंसते हैं तो हम उसे कहते हैं howl with laughter. The audience howled with laughter at the Kapil Sharma show on the arrival of Dr. Gulati. कपिल शर्मा शो में डॉक्टर गुलाटी के आने पर लोग एक साथ हंसे। ग्रिन, बड़ी मुस्कुराहट के साथ हंसना। The ghost was grinning in the movie. भूत फिल्म में बड़ी मुस्कुराहट के साथ हंस रहा था। जीयर, किसी पर उसका अपमान करने के लिए हंसना। Don't jeer on needy people. ज़रूरतमंदों पर उनका अपमान करने के लिए मत हंसो। Burst into laughter, एकदम से हंसी निकल जाना। When the Joker entered the stage, everybody burst into laughter. जोकर के आने पर सबकी हंसी निकल गई। Have a hearty laugh, खिलखिलाकर हंसना। She had a hearty laugh at the party after so long. वह काफ़ी देर बाद पार्टी पर खिलखिलाकर हंसी। So I hope you all have understood the concept of laughter. Practice it daily and please like and share my video. And if you are new on my channel, then please subscribe to it. And yeah, press the bell icon button to get the notifications of my latest videos. We'll meet soon with some more interesting topics. Stay safe. Bye-bye.